ये हम खड़े हैं फ्रेज़र रिवर के ऊपर। ज़िंदगी कितनी खूबसूरत है। घर में बैठे रहो और चिल्लाओ कुदरत के पास जाओ, और कुदरत के पास कभी जाओ ना। थोड़ा सा अपना खाना पीना जो मिला हुआ है वो बदलना पड़ता है। भाग भाग के भले शहरों में घुसे रहो और थोड़ा सा चल के कुदरत के पास आ जाओ। मर्जी है अपनी।